नमस्कार एंड अ वेरी गुड मॉर्निंग। अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के अवसर पर मैं पहले आप सबको अपनी तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं देती हूँ। आई वुड लाइक टू एक्सटेंड माई ग्रीटिंग्स टू ऑल ऑफ यू ऑन द ओकेजन ऑफ द इंटरनेशनल डे ऑफ योगा दैट इज़ बीइंग सेलिब्रेटेड विद एनर्जी एंड एंथुजियाज्म अराउंड द वर्ल्ड। 8 years ago, India and Nepal, along with 175 other member states of the United Nations, joined hands to co-sponsor a landmark resolution that designated 21st June as the International Day of Yoga. In doing so, the United Nations and the wider international community were endorsing and recognizing what we in India and Nepal have already known for long, that yoga is a path to holistic health and healing that is based on an inclusive and enlightened concept of well-being, that yoga is the harmony between body, mind, and soul, and that when the values of mindfulness, moderation, perseverance, and discipline that is taught by yoga are applied to the wider community in society, it can contribute to sustainable living. Friends, yoga is the gift of our civilization to humanity. Yoga took birth and has been practiced in our part of the world since ancient times, and today millions and millions of people all over the world, from different races, religions, cultures, civilizations, countries, ideologies, and age groups, have embraced the power and wonder of yoga and made it a part of their daily living habit. Yoga for Humanity, the theme for this year's International Day of Yoga, encapsulates the universal heritage that yoga has come to represent for the world today. I hope that all of us will continue to make yoga an integral part of our lives, and those of us who practice it daily will continue to go on and initiate others into this great wonder and great source of health and healing around the world. I want to particularly note with appreciation the role of Patanjali Yogpeeth in contributing to awareness and to bringing the benefits of yoga to a wider audience. And I also want to thank them for their collaboration in organizing today's event. I also want to thank Hindustan Unilever and Tata Motors for their support in putting together today's event. And last but not least, a very special thanks to all the yoga gurus and masters who will be conducting the yoga protocol today for us. Thank you very much. Dhanyavad. Please enjoy the session. Thank you. Bharatiya Dutavasle aaja yo karyakram aayojana garera antarashtriya yog divas lai संसारमा यसको महत्व र यसको भूमिकामा हामी कहाँ छौँ भन्ने कुराको सन्देश दिन लागेको छ। यो हाम्रो पूर्वी दर्शनका निमित्त एउटा महत्त्वपूर्ण सन्देशको रूपमा मैले यसलाई लिएको छु। आसन, श्वास प्रश्वास, अभ्यास र ध्यानको माध्यमबाट मन र शरीरलाई जोड्ने प्रक्रिया नै योग हो भन्ने मलाई लाग्छ। भगवान शिवले सुरु गर्नुभएको योगका 84 आसन छन् भनिन्छ। श्रीमद् भागवतमा योगलाई कर्मयोग, ज्ञान योग र भक्ति योगमा वर्गीकरण गरिएको छ। योगलाई सूत्रबद्ध गर्ने काम झन्डै 3000 वर्ष अघि महर्षि पतञ्जलिले गर्नुभएको थियो।
3000 करीब 3000 वर्ष अगाड़ी पनि हामीले सभ्यता को महत्वलाई बुझेर मानव जीवन को महत्वलाई बुझेर हाम्रो पूर्वीय दर्शन में कुन किसिमको योग पद्धति प्रारम्भ भएको थियो यसले पनि हाम्रो समृद्धतालाई संसारभरि परिचित गराउँछ। पतंजलि द्वारा प्रतिपादित सूत्र अनुसार अहिंसा, सत्य वचन, तपस्या, संतुष्टि, स्थिरता, श्वास प्रश्वास, गहन चिंतन र चैतन्यलाई योग भनिन्छ। योग को पौराणिक र शास्त्रीय महत्व मात्र नभई आधुनिकताको हिसाबले पनि उत्तिकै महत्व छ। तनावबाट मुक्त रहन, स्वस्थ रहन, शारीरिक दुर्बलता अन्त्य गर्न र मनलाई स्थिर राख्न योगबाट सहयोग मिल्छ। योगले हालको जीवनशैलीका कारण निम्त्याउने अनेकौँ रोगहरू जस्तो मधुमेह, मुटु रोग र अन्य शारीरिक समस्यालाई प्रतिरोध गर्ने शक्ति प्रदान गर्दछ। मनलाई शान्त बनाउनु पर्छ, सकारात्मक सोचको विकास गर्नुपर्छ भन्ने हामीलाई प्रेरणा प्रदान गर्दछ। श्वास प्रश्वासको नियमितताबाट अनेकौँ रोगबाट बाँच्नका निमित्त हामीलाई यसले अभिप्रेरित गर्दछ। त्यसैले योगलाई एक दिनको दिवसको रूपमा नलिई आफ्नो दैनिक जीवनको अभिन्न अङ्गको रूपमा विकास गरी अभ्यास गर्नु सबैको लागि श्रेयकर हुन्छ भन्ने मलाई लाग्छ। अन्तमा पनि यो कार्यक्रम आयोजना गरेर हामी सबैलाई यहाँ उपस्थित गराएर सन्देश दिन खोजेकोमा म महामहिम कार्यवाहक राजदूतज्यूलाई धन्यवाद दिन चाहन्छु र आज तनावबाट मुक्ति, स्वस्थ समाज र सकारात्मक सोचका साथ बाँच्न र त्यस संसार अगाडि बढ्नुपर्छ भन्ने सन्देश आजको दिनले दिन सक्छ भन्ने शुभकामनाका साथ मेरो भनाइ यही अन्त गर्ने अनुमति चाहन्छु। धन्यवाद। नेपाल भारत मैत्री सदा अमर होस्। धन्यवाद। अन्तर्राष्ट्रिय योग दिवस 21 को अवसरमा सम्पूर्ण मानव जातिमा सुख शान्ति समृद्धि र सुस्वास्थ्यको हार्दिक शुभकामना व्यक्त गर्न चाहन्छु। संयुक्त राष्ट्रसङ्घले 2014 डिसेम्बर 11 हरेक वर्ष जुन 21 अन्तर्राष्ट्रिय योग दिवसको रूपमा मनाउने घोषणा गरेपछि हाम्रो समृद्ध परम्परा एवं जीवन दर्शनसँग सम्बन्धित रहेको योगले विश्वव्यापी सम्मान प्राप्त गरेको छ। जुन 21 अन्तर्राष्ट्रिय योग दिवसको रूपमा मनाउन मित्रराष्ट्र भारतले संयुक्त राष्ट्रसङ्घमा राखेको प्रस्तावमा नेपालले समर्थन गरेको थियो। यस वर्ष योगा फर ह्युम्यानिटी भन्ने अन्तर्राष्ट्रिय नाराका साथ 8 अन्तर्राष्ट्रिय योग दिवस मनाउँदै आएका छौँ। योग शारीरिक अभ्यासमा नभई निश्चित नियम, विधि र प्रकृतिमा रही अपनाउने वैज्ञानिक जीवनशैली, जीवन पद्धति, तनावमुक्त शान्त मन, रोगमुक्त स्वास्थ्य शरीर, आघातमुक्त चित्त विकासमा योगको महत्त्वपूर्ण भूमिका रहन्छ। नियमित योग अभ्यासबाट व्यक्तिको स्वास्थ्यको अवस्था सुदृढ हुनका साथै व्यक्ति तनावबाट मुक्त भई कार्यक्षमता वृद्धि हुने, रोग प्रति क्षमता क्षमता बढ्ने, प्रतिरोधात्मक क्षमता बढ्ने, व्यक्तिमा सकारात्मक सोचको विकास हुने, अनुशासन र आन्तरिक ऊर्जा प्राप्त हुने, आत्मज्ञान प्राप्ति तथा आत्मप्रेरणा हासिल भई काममा प्रभावकारिता आउने लगायतका सकारात्मक गुणको विकास हुन्छ भन्ने कुरा अनुभवहरूले देखाइसकेको छ। विशेषतः नसर्ने रोगको रोकथाम, उपचार र पुनर्स्थापनाका लागि योगको महत्त्वपूर्ण भूमिका रहन्छ। त्यसैले हामीले निरोगताका लागि योग भन्ने भाव सबैमा पुर्याउनु जरुरी छ। विविध आसन
अभ्यास साधना ध्यान आदि का माध्यम बाट मन र शरीरलाई जोड़ने प्रक्रिया योग हो। श्रीमद् भागवत गीता में भगवान श्री कृष्ण ने अर्जुन कर्मयोग ज्ञानयोग भक्ति योग ने मानस को जीवन सार्थक बनाउँछ भनी गर्नु भएको मार्गदर्शन दिव्य प्रदेश को रूप में उपदेश को रूप में रहेको छ। हिमालय पर्वत श्रृंखला ऋषि मुनि पवित्र तपोभूमि को रूप में रहेकोले यस क्षेत्रलाई आदिम कालदेखि नै योग को जानकारी जानी को जननी को रूप में चिनिन्छ। हाम्रो वैदिक सभ्यतासँग समेत प्रत्यक्ष सम्बन्ध रहेको योगले नेपाल भारत बीच को सम्बन्ध भाईचारा सही सुनता थप प्रभावकारी होने विश्वास लिएको छु। महर्षि पतञ्जलिले सुदृढ़ आधार दिनुभएको अष्टांग योगाभ्यास नियम आसन प्राणायाम प्रत्याहार धारणा ध्यान र समाधि लगायतका योगको विभिन्न अभ्यास आज विश्वभर फैलिने क्रममा छन्। शारीरिक अभ्यास योग चिकित्सा र उपचार शारीरिक रूपमा मात्र नभई आध्यात्मिक दृष्टिकोणले पनि हाम्रो लागि लाभदायी एवं उपयोगी हुन्छ। तसर्थ योग गरौँ स्वास्थ्य बनौँ स्वास्थ्य स्वास्थ्य स्वस्थ बनौँ भन्ने सन्दर्भ योगाभ्यासको महत्त्वपूर्ण पक्ष विश्वव्यापी बनेको छ। अन्तर्राष्ट्रिय योग दिवस मनाउने परम्पराले हामी सबैलाई सकारात्मक ऊर्जा प्रवाह गर्नेछ भन्ने विश्वास लिएको छु। अन्त्यमा अन्तर्राष्ट्रिय योग दिवसको सन्दर्भमा यो कार्यक्रम आयोजना गर्नुभएको भारतीय दूतावासलाई दूतावास परिवारलाई हार्दिक धन्यवाद दिँदछु। हरियो सुप्रभातम। इस योग अभ्यास के लिए हम सभी ओम का जप करेंगे एक साथ। जैसा कि हम सभी जानते हैं योग का अर्थ है जुड़ना। तो हम हमारी इस शारीरिक शक्ति को हमारी मानसिक शक्ति को इस वैश्विक शक्ति से एक रूप करेंगे योग करेंगे। सबसे पहले हम प्रार्थना योगिक प्रार्थना दोनों हाथ नमस्कार की मुद्रा में लेके आइए सभी एक साथ। संवच्छत्वं संवदत्वं संवो मनांसि जानतां देवाभागं यथा पूर्वे संजानाना उपासते संजानाना उपासते। श्लोक की शक्ति को अपने अंदर महसूस करिए समरूपता सद्भाव हार्मनी को फील करिए। धीरे धीरे दोनों हाथों को रब करिए। दोनों आंखों पे रखिए और इस प्राणिक ऊर्जा को समान रूप से पूरे शरीर पे फैला दीजिए। धीरे से दोनों हाथ आंखों के सामने और धीरे से अपनी आंखें खोलिए। अब हम अपनी जगह पे खड़े हो जाएंगे। शक्ति विकासक क्रिया सबसे पहले
अपने दोनों पैरों को पहले आपकी एड़ियों की तरफ दबाव दीजिए, पूरे शरीर का दबाव आपकी एड़ियों पे। फिर धीरे से अपने शरीर का दबाव आपकी उंगलियों और अंगूठों पे। फिर धीरे से अपने दोनों हाथों को आपकी कमर पे लेके आइए। हम ग्रीवा शक्ति विकासक की क्रिया करेंगे, तो श्वास भरते हुए गर्दन को ऊपर की तरफ लेके जाइए, श्वास छोड़ते हुए धीरे से अपने गर्दन को आगे की तरफ लेके आइए, अपने चिन को चेस्ट से टच करिए, ठुड्डी को, श्वास भरते हुए ऊपर। तीन बार इसका दोहराव, श्वास छोड़ते हुए नीचे, श्वास भरते हुए ऊपर। श्वास छोड़ते हुए नीचे। श्वास भरते हुए सम स्थिति में आ जाइए। अभी श्वास छोड़ते हुए गर्दन को अपने कंधे की तरफ झुकाइए और कान और गर्दन में समरूपता लेके आने की कोशिश करिए। श्वास भरते हुए सम स्थिति, श्वास छोड़ते हुए बाई तरफ, श्वास भरते हुए सम स्थिति, श्वास छोड़ते हुए दाई तरफ, श्वास भरते हुए सम स्थिति, श्वास छोड़ते हुए बाई तरफ। गर्दन में होने वाले खिंचाव को महसूस करिए, श्वास भरते हुए सम स्थिति। अभी श्वास छोड़ते हुए दाहिनी तरफ गर्दन को घुमाव देंगे, श्वास भरते हुए सम स्थिति में आइए, श्वास छोड़ते हुए बाई तरफ, पुनः श्वास भरते हुए सम स्थिति, श्वास छोड़ते हुए दाई तरफ, श्वास भरते हुए सम स्थिति, श्वास छोड़ते हुए बाई तरफ, श्वास भरते हुए सम स्थिति में लेके आइए अपनी गर्दन को। अब धीरे से इसका घुमाव करेंगे, गर्दन को आगे की तरफ करते हुए श्वास भरते हुए दाहिनी ओर से ऊपर की तरफ ले जाइए और श्वास छोड़ते हुए धीरे से गर्दन को नीचे की तरफ ले आइए। इसी के विपरीत क्रम में श्वास भरते हुए बाईं तरफ से ऊपर और श्वास छोड़ते हुए बाईं तरफ से नीचे। पुनः एक बार दोहराओ, श्वास भरते हुए ऊपर, श्वास छोड़ते हुए बाईं तरफ से नीचे, श्वास भरते हुए बाईं तरफ से ऊपर, श्वास छोड़ते हुए बाईं तरफ से नीचे। गर्दन को श्वास भरते हुए सम स्थिति में ले आइए और अपने हाथों को शरीर के बगल में ढीला छोड़ दीजिए। अब हम कटी शक्ति विकासक क्रिया करेंगे, कमर की कुछ क्रिया। सबसे पहले श्वास भरते हुए अपने हाथों को ऊपर की तरफ ले जाइए और धीरे धीरे दोनों हाथों को ऊपर की तरफ खींचिए। श्वास छोड़ते हुए सम स्थिति में आ जाइए। पुनः श्वास भरते हुए अपने कमर पे, अपने हाथों में और अपने पैरों में पूर्ण खिंचाव को महसूस करिए। दिस योग हैज सक्सेसफुली कनेक्टेड अस एंड इज द टाइम टू एक्सप्रेस ग्रैटिट्यूड फॉर दिस कलेक्टिव सक्सेस। आई डॉक्टर आसावरी बापट ऑन बिहाफ ऑफ एम्बेसी ऑफ इंडिया काठमांडू टेक दिस अपॉर्चुनिटी टू एक्सप्रेस ग्रैटिट्यूड फॉर मेकिंग दिस योग अ डे ग्रैंड सक्सेस।
In the beginning, I first extend my heartfelt thanks to our most esteemed guest, Honorable Prime Minister Shri Sher Bahadur Deubaji, for sparing his valuable time and gracing this 8th International Day of Yoga. I must extend our deep sense of appreciation for Honorable Minister Gyanendra Bahadur Karkiji for his time and joining us for today's event. I wish to extend my gracious thanks to Patanjali Yogapeeth for joining with us on this yoga occasion. My special thanks to Tata Motors, Unilever for sponsoring this event. I extend my thanks to all yoga guru and yoga.